क्या आपको पता है कि सीलिंग फैन और टेबल फैन किसने बनाया? नहीं मालूम? इन्होंने डॉक्टर स्काइलर स्केट्स व्हीलर, इन्होंने टेबल फैन बनाया था। और ये है फिलिप एच डियर, इन्होंने सीलिंग फैन बनाया था। हाँ हाँ ठीक है होता है। आपने कभी ये सोचा है कि वो सब दिखते कैसे थे? ऐसे दिखते थे।